ସାର୍ କ'ଣ ଆମେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଦେଇଥିଲେ କି ଆଣିବା ପାଇଁ? ୟେସ୍ ସାର୍ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଓକେ, ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଟମିକ ନମ୍ବର ଦ୍ୟାଟ୍ ଆଇ ହାଭ ଗିଭେନ୍ ୟୁ ଟୁ ରାଇଟ୍ ଦ ୟୋର ଆଟମ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଇଜ୍ ଆଟମିକ ନମ୍ବର 24। ୟେସ୍ ସାର୍ ଆଟମିକ ନମ୍ବର 24, ତ ଆଟମିକ ନମ୍ବର 24 ମାନେ କୋଉ ଏଲିମେଣ୍ଟ ବାବା? କ୍ରୋମିୟମ। କ୍ରୋମିୟମ, ସୋ କ୍ରୋମିୟମ ର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଆମେ ଲେଖିବା। ତ କ୍ରୋମିୟମ ର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଜେନେରାଲ ଆମେ ଲେଖୁଛେ, ତାହେଲେ ଆମର କ'ଣ ହବ? ହ୍ୱାଟ ଇଜ ଦ ଜେନେରାଲ କନଫିଗରେସନ? ଜେନେରାଲ କନଫିଗରେସନ ଆପଣ ମାନେ କହିବେ, ମୁଁ ଠିକ କନଫିଗରେସନ ଟା ତମମାନଙ୍କୁ କହିବି, ବୁଝିହଉଛି? ତ କ'ଣ ହବ ଜେନେରାଲ କନଫିଗରେସନ, କ'ଣ ଲେଖିକି ଆଣିଛ ଜଲ୍ଦି କୁହ? ଓକେ, ଆର୍ଗନ 4S2। ତମର ଜେନେରାଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ବୁଝିଗଲା ନାଇଁ, ଏଇଟା ତମେ ମାନେ ଲେଖିଛ। ବଟ୍ ହ୍ୱାଟ ଇଜ ଦ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଅଫ୍ ୟୋର କ୍ରୋମିୟମ? କ୍ରୋମିୟମ ର ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ କ'ଣ? ହ୍ୱାଟ ଇଜ ଦ ଏକ୍ସେପସନ? ଏଠି ତମର 3D4 ହବନି, ଏଠି ତମେ କେତେ ଲେଖିବ? ଇଟ ଇଜ ୟୋର 3D5। ଇଟ ୱିଲ ବି ୟୋର 3D5। ଇଟ ୱିଲ ବି ୟୋର 3D5। ହିୟର ଇଟ ୱିଲ ବି ୟୋର 4S1। ଆର୍ଗନ 3D5, ଦିସ ଇଜ ୟୋର 4S1। ଦିସ ଇଜ ଦ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଅଫ୍ ୟୋର କ୍ରୋମିୟମ, ଏକ୍ସେପସନାଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ। ଓକେ, ଆଉ ଗୋଟେ ପିଲାମାନେ ମନେ ରଖ, ଏଇ ଯୋଉ 3D5 ତମେ ଦେଖୁଛ, ସେଦିନ ଗୋଟେ ପଢଉଥିଲି ହାଫ ଫିଲ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ଫୁଲ୍ ଫିଲ୍ଡ, ପଢେଇଛି ନା ହାଫ ଫିଲ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ଫୁଲ୍ ଫିଲ୍ଡ? ଓକେ, ସୋ ବାଏ ଡୁଇ ଆଚିଭିଂ ଦିସ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ କ୍ରୋମିୟମ ବିକମ୍ସ ମୋର ଷ୍ଟେବୁଲ ବିକଜ ଅଫ ଇଟ୍ସ ହାଫ ଫିଲ୍ଡ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ, ବିକଜ ଦେୟାର ଡି ସବସେଲ୍ରେ 5 ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନ ଅଛି। ଓକେ, ସୋ ତାର ଏକ୍ସଟ୍ରା ଷ୍ଟାବିଲିଟି ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଦିସ ଇଜ ଦ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଅଫ୍ ୟର କ୍ରୋମିୟମ। ବାରମ୍ବାର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରେ ପିଲାମାନେ, ଯେତେଟା ବି ତମର ଏକ୍ସେପସନ ଅଛି ଭଲସେ ତ ଘୋଷିକି ମନେ ରଖିବ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ କୁ। ଓକେ, ସୋ ଦିସ ଇଜ ଦ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଅଫ୍ ୟର କ୍ରୋମିୟମ। ନେକ୍ସଟ ଏଲିମେଣ୍ଟ, ଇଟ ଇଜ ୟର ଆଟମିକ ନମ୍ବର 29। ଆଟମିକ ନମ୍ବର 29, ଦ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଇଜ ୟର କପର। ଦ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଇଜ ୟର କପର, ଦେନ ହ୍ୱାଟ ଇଜ ଦ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ? ଆର୍ଗନ 4S2। ଓକେ, ନାଇଁ ଆର୍ଗନ, ଆର୍ଗନ 4S2 3D9, ଏହା ହବ ବୋଧେ ଆମର ଜେନେରାଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଦେ ଆମେ ଦେଖିବା। ଦେନ ଇଟ ୱିଲ ବି ଆର୍ଗନ, ଦେନ ଇଟ ୱିଲ ବି ୟୋର 4S2, ଦେନ ଇଟ ୱିଲ ବି ୟୋର 3D9। ଓକେ, ବଟ ବେଟା ମ୍ୟୁଟ ହେଇଯା, ମାଇକ୍ ମ୍ୟୁଟ କର ସମସ୍ତେ। ସୋ ଆର୍ଗନ 4S2 3D9, ବଟ ହ୍ୱାଟ ଇଜ ଦ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଅଫ୍ ୟୋର କପର? ଦ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ୱିଲ ନଟ 4S2 3D9, ଦ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ୱିଲ ବି 4S1 3D10, 4S1 3D10। Okay, so this is the actual electronic configuration of copper. Because of your d subcells fulfilled electronic configuration, this atom will be more stable by achieving this electronic configuration. Okay, so the actual electronic configuration of the copper is argon 4s1 3d10. Okay, argon 4s1 3d10, I am saying again and again, please remember it. Okay, very important thing. So this is about your atomic number 29. Next element, the atomic number 41. Correct? Atomic number 41? Yes, sir. What is the element name? Niobium. Okay. Niobium. What is the symbol? NB. Okay, then what is the electronic configuration, actual electronic configuration? Krypton. Sir, Krypton would be 3 5s2. ओके, क्रिप्टन 4d3 5s2। यस सर। ओके, सो क्रिप्टन 4d3 देन योर 5s2। ओके, क्रिप्टन 4d3 5s2। ओके, सो दिस इज योर एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन अकॉर्डिंग टू आवर अबव प्रिंसिपल, हुन्स रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी एंड पाउलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। नहीं, जेते प्रकार ल रेगुलेशन सब अछि समस्तों लगेला हमके एबला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन मिलिथांदा। But what is the exceptions here? Exception kono? Here it will be not 4d3 and 5s2. What is the actual electronic configuration? Ye dekhi the actual electronic configuration era. Kono actual electronic configuration? Krypton 4d4 5s1. Okay, Krypton 4d4 then your 5s1. No, okay. 4d5 5s2. Kon koilu baba?
बुझे पाले नहीं कौन कहूँ जो हेलो अरे कौन कहूँ दूँ कौनो कौन 45 कोड़े कौन कहूँ दूँ कौनो ये सर मुंगाइले 45 5s 0 हले तो एडा स्टेबल होबा ना पांचटा हाफ स्टेबल होबा जाय बा एक्सेप्शन पडु छे एरा कोन आमे करू जे की से ऑलरेडी एमते अरेंजमेंट हेई छे आमे ताकू स्पेक्ट्रोस्कोपिक स्टडी करी के बाहर कराई जे एवळे इलेक्ट्रॉन अरेंजमेंट हेई छे आमे ताकू पडु छे ताकू किछिटा एनालाइज करू जे काई कि से एमते देखौ छी हेई थाय पारे एवळे बुझियौ छी ननी त आमे एटी कहिबा जे हमर जेहेतु 4d रे तमरो एटी तीनटा इलेक्ट्रॉन थिला तो पांचटा हेले तमर सेटा हाफ फिल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होची सो फॉर गेटिंग सम अमाउंट ऑफ स्टेबिलिटी होई जे मेरे से 5s रो गोटा इलेक्ट्रॉन आनी की 4d सो एटा हमें मन रो कहि परिवानी जे इलेक्ट्रॉन काहे के आनलानी स्पेक्ट्रोस्कोपिक स्टडी द्वारा इलेक्ट्रॉन रो कॉन्फ़िगरेशन टा एबले हबो बोली बाहर करा जाईची ताकु हमें एक्सप्लेन करू जे जे काहे के एटा एमदी हेई थई पारे ओके तो आमे तो एनालाइज किछि परिमाण रे करू छे सो नो दैट कि आमे तो अरेंजमेंट करू छे एठी इलेक्ट्रॉन को आमे हम इच्छा अरेंजमेंट करने एटा ऑलरेडी जेहेतु किछिटा एटॉमिक नंबर एक्सेप्शन आछि आमे सोडा को लेखी किने तो एक्सप्लेन करे चेष्टा करू जे काई गेम दे हेतै पारे बुझि होछ ने सो एवरीथिंग बस फॉर योर स्टेबिलिटी ऑफ द एटम त माने कहि परिवो जे गोटा एटम रो स्टेबिलिटी दृष्टि रो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ए वाला किछि चेंज होछ बुझियाला सो दिस इज अबाउट योर नायोबियम नेक्स्ट एलिमेंट It is your atomic number 42. Co-element data, atomic number 42. Molybdenum. Molybdenum. Symbol is MO. Symbol is MO. And what is your electronic configuration here? General electronic configuration, krypton 36, then? 44. 44. 5s2. 44, 5s2. So this is the actual electronic configuration. Okay, 44, 5s2. Then what will happen here? What will the general electronic configuration, exceptional electronic configuration here? It will be not 4d4, it will be not 5s2, it will be 4d5, 5s1. Okay, so this is the exception here. Okay, 4d5, 5s1, this is the actual electronic configuration of your molybdenum. Everyone has to remember this thing, okay? Molybdenum, krypton rahila 45 5s1. This is the actual electronic configuration of your molybdenum. Mon raibo? Yes, sir. Next element kaha? Next element, atomic number 43. Yes. Atomic number 43. What is the name of that element? Atomic number 43. Technetium. Okay. Kon koila se bujhi parlo? Atomic number 43 co-element. Technetium. Okay, technetium, atomic number 43. So what will be the electronic configuration according to you? So answer electronic configuration kon hoba katha? Krypton 36. 45. Krypton 36, 4s2. Nahi, krypton 36, helium, neon, are nahi, sorry, 4s2. 5s2. 45. 5s2, 4d. 5 5 7 6 13 23 okay so 5s2 4d5 okay so then what is the exception here any exception achi ki exception no sir okay very good mada tum de ditile itre 43 sent pokegina okay so krypton 36 5s2 4d5 okay krypton 36 5s2 4d5 actual and general This is your electronic configuration of your technetium. Bujhela? Yes. Next, atomic number kete koi dili? 44. 44. Co-element? Ruthenium. Ruthenium. What is the ruthenium symbol? Ru. What will be the electronic configuration? Ruthenium. Krypton 36. 5s2. 46. 4d6. Okay, 5s2, then your 4d6. Okay, 5s2, 4d6. Then what is the actual electronic configuration? Dekhi thibo na, actual electronic configuration kon rahuchi? 47, 5s1. Yes, 5s2, 4d6 badal re, tamar eti kon hobo? This is not the actual electronic configuration. Exception is here. Okay, so exception is 5s1, 4d7.
5s1 4d7. This is the actual electronic configuration of your ruthenium. Krypton 36, 5s1 4d7. Okay, next element, ruthenium pore, rhodium, atomic number 45. Atomic number 45, rhodium. What is the symbol of rhodium? RH. Yes. RH. Okay, then what is the electronic configuration? Electronic configuration, krypton 36. 5s2 4d7. 5s2 4d7. 7 2 9 9 9 rahila. ঠিক আছে 9 6 15 36 9 45 হলা ওকে আচ্ছা দেন হোয়াট ইজ দ্য এক্সেপশন হিয়ার 5s2 4d7 5s2 4d7 বাট হোয়াট ইজ দ্য এক্সেপশন এক্সেপশন ইজ নট 5s2 নট 4d7 ইট উইল বি 5s1 ইট উইল বি 4d8 আরে ঠিক না নাই স্যার দিস ইজ দ্য এক্সেপশন 4d8 এই জায়গা রে এক্সেপশন আছে ডি ব্লক এলিমেন্ট রে Z45 রইলা তনা এলিমেন্ট হলা রোডিয়াম Actual electronic configuration is krypton 5s1 4d8. Next element, jaldi kaho krypton pore. Okay, palladium. Atomic number 46. 46. 46. Element hala tamara palladium. Symbol is Pd. Okay, so element is Pd. Then what will be your electronic configuration? General electronic configuration. Krypton 36. Krypton 5s2 4d8. Okay, 4d8 5s2. Krypton 36, 5s2 4d8. Huh? 5s2 4d8. Then what will be your actual electronic configuration here? 4d10 5s0. Very good. So this is the exception here. Krypton 5s2 4d8. Jo tamhe lekhuche that will be not here. 5s re tamara electron sankhya hai ite 0 kori dechi. Okay. And 4d re tamara 10 ta electron ko se rakhuche. Bujhu ji na nahi? ए डायरेक्ट डीटा इलेक्ट्रॉन को नेकी ना 4d 10 करू छी 5 पेस रे 0 इलेक्ट्रॉन बुझे हला यस सर अरे लिखु जो तो समझते यस सर ओके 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 देन नेक्स्ट एलिमेंट व्हाट इज योर नेक्स्ट एलिमेंट पैलेडियम पर सिल्वर जी जी ओके अर्जेंटिनम अर्जेंटिनम सिल्वर एटॉमिक नंबर इज योर 47 एटॉमिक नंबर वाला तो 47 Okay, the 47 atomic number, electronic configuration is krypton 36. Kona krypton 39 5s2. 49 5s2. But what is the actual thing? 4d10 5s1. Okay, this is the actual thing. 4d10 5s1. Okay, actual jinsa da hoji 4d10 5s1. বুঝেলা না নাই সো দিস ইজ দা এক্সেপশন আউ দেইছিল না এতে কি না স্যার আউ দেইছিল 57 ওকে আউ রে দিয়াইতলা নেক্সট এলিমেন্ট কোন দিলা 57 ল্যান্থানাম অ্যাটমিক নাম্বার 57 দ্যাট ইজ ইওর ল্যান্থানাম কোন দিলা ল্যান্থানাম 57 অনুসারে জেনারেল ইলেকট্রনিক কনফিগারেশন কোন হই বাবা জেনন 54 6s2 4f 6s2 4f1 4F1, 6S2, 4F1. Then what is your electronic configuration here? Actual electronic configuration, 6S2, 4F1 ho chi, na ki je change ho chi? 6S2, 5D1 ho. Okay, very good. So that is the exception. Sahil jota koila, 6S2, 4F1 badal re, tar actual electronic configuration ID ho chi, 6S2, 5D1. 4F badal re, D orbital le nijara electron ko rakhu chi. বুঝি হচ্ছে 6s2 5d1 সো ইট ইজ দ্য মোস্ট ইম্পর্টেন্ট থিং মনে রাখিবা একো লান্থানাম পচারি থর যাই মেন রে জেনন 6s2 5d1 দিস ইজ দ্য অ্যাকচুয়াল ইলেকট্রনিক কনফিগারেশন অফ ইওর লান্থানাম মনে রাখিবো নেক্সট এলিমেন্ট ইজ ইওর সেরিয়াম ওকে সেরিয়াম সো হোয়াট ইজ দ্য অ্যাটমিক নাম্বার সেরিয়ামর সিম্বল কোন রইলা সিই অ্যাটমিক নাম্বার 58 আরে 58 তো यस স্যার okay then what will be electronic configuration xenon tapare 6s2 4f2 6s2 4f2 Sahil what will be the actual electronic configuration here sir xenon 4f very good anka xenon 4f1 5d1 6s2 okay era mon ghosik mon rok dei ju ise jago class ru क्लास से लिखा खातर ओके ना मन रखु ना देखिए कौ मन रखी कहू ना मन रख मुहर रहा दरकार 6s2
4F1 5D1 जोडा तमे 4F2 कोउतलो F सबसेले मोर दीटा जको इलेक्ट्रॉन रहउतला ता बदल एक्सेप्शन एटी है जेसी F सबसेले गोटे इलेक्ट्रॉन एटी रखिबो आ तरो D ऑर्बिटल ले एटी गोटे इलेक्ट्रॉन रखिबो 5D1 4F1 5D1 बुझेला ना नहीं यस सरे को सजे के लिखियो पिला माने सजे के लिखले कोन होबो 4F1 5D1 6S2 बुझियो जी ना नहीं तो तमे अरेंज करी तमे लिखिबो ताकू अदरवाइज क्वेश्चन भूल होबो 4F1 5D1 then your 6S2 haba yes next element atomic number 64 gadolinium okay gadolinium okay previous year questions of your AIPMT JE main barambar anek gude exam re aschi OUT re bhi aschi gadolinium okay very important se drushti ru gadolinium to symbol kon gadolinium ro GD okay GD capital G small d are theek na nahi yes sir yes sir what will be the electronic configuration general electronic configuration xenon 54 then your 4F8 6S2 4F8 okay gadolinium raila tar xenon 6S2 4F8 but what is the actual configuration kono xenon 4F7 5D1 6S2 वेरी गुड सेटी तमरा 4f रे जो 8 टा इलेक्ट्रॉन अछि से 7 टा इलेक्ट्रॉन ताको सेट रखिबो आ जो गोटे इलेक्ट्रॉन रही गला से का को दउ छी तारो 5d को दे दउ छी इलेक्ट्रॉन ना बुझियो जे ना 5d को से इलेक्ट्रॉन दउ छी सो एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन विल बी 6s2 4f7 6s2 4f7 देन इट इज योर 5d1 ओके 6s2 4f7 5d1 भलो से पिला माने मन रखिबे गैडोलिनियम रा आउ बदले बारंबार कहू छी क्वेश्चन जेतु आसी छी जेनॉन 54 अरेंज करिक मते कहो अरेंज करले कोन हो जेनॉन 54 4f7 5d1 6s2 4f7 5d1 6s2 करेक्ट और नॉट यस सर जदी मु कहबी गैडोलिनियम रो दीटा इलेक्ट्रॉन बाहर करिवार अछि ताको कैटायन को कन्वर्ट करियार अछि तमे कोठो इलेक्ट्रॉन बाहर करिवो सर 6s2 वेरी गुड जदी अरेंज करिक न लिखिवो ताले प्रोग्राम कोन हो तुम बुझी परछो तो भूल हे जीवो ओके सो इट विल बी रॉन्ग क्वेश्चन करेबी वर्तमान ओके एमसीक्यू करेबी वर्तमान से एमसीक्यू करले जानि परबो क्वेश्चन केम द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऊपर पचारु छी ओके सो दिस इज अबाउट योर गैडोलिनियम नेक्स्ट एलिमेंट कोन कोइतरा नेक्स्ट एक्सेप्शन सर प्लैटिनम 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 एटॉमिक नंबर 78 एटॉमिक नंबर 78 okay then what is the electronic configuration here xenon 54 okay xenon 54 then your 6s2 tapre 5d8 jone ko 6s2 4f 14 6s2 4f 14 then 5d8 होची देखिलो 8 4 12 22 24 जेनन रहला तमर रहला यस ओके क्रेप हमर हां होची नहीं जेनन 54 रहला ये तमर रहला 22 24 हां होची ओके 8 हमर रहला 78 होची अच्छा देन व्हाट इज द एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन हियर एक्सेप्शन कोन हो बैठी XC4F14 5D9 6X1 वेरी गुड बेटा तू लेखि गानी छु मन अछि तोरो ना देखि को जवाब नो सर टिके टिके मन अछि आ एडा मन रखिबू बुझियो जी ना नै एडा केबे चेंज होबनी एडा जहा अछि सेमदी रहिबो सेत मैं को घोसी के मन रखिबू बारंबार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन जदी क्वेश्चन आसे बहुत चांस अछि एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऊपर क्वेश्चन आसीबार बुझिलु तो आ तर 78 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन जो रहला 6s2 4f14 5d8 इट विल बी द एक्चुअल कॉन्फिगरेशन विल बी 4f14 बट 5d इट विल बी 9 देन 6s1 okay 6s2 rahibani it will be 6s1 and it will be 5d9 so modified 6s1 5d9 thik achi arrange kar lekhi pariba 4f14 rahibo then 5d9 rahibo then 6s1 ion badli formation karebar thila tale kod bar karibi electron ko yes yes okay very good next element is your gold au gold aurus okay atomic number 79 okay element is your aurus au then tell me what will be the electronic configuration here actual electronic configuration
xenon 54 xenon 54 रहइबो ओके देन इट विल बी योर 4f 14 14 यस सर 6d 10 5d 9 6f ओके सॉरी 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 लिखिबारे भूल जाउ जे लिखिलाड गोटी 4f 14 देन योर 5d 10 देन योर 6s 1 सर इट एक्चुअल इट एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन विद द एक्सेप्शन यस सर ओके फाइनल डाले लिखली xenon 4f 14 5d 10 6s 1 दिस इज द एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ योर गोल्ड बुझी पाल एक्सेप्शन कोडी अछि यस सर ओके 4f 14 5d 10 6s 1 एबेले लिखि मन रखियो ताकु 78 हे गला 79 हे गला नेक्स्ट एलिमेंट 89 89 89 तो कइ सर थिली बोले यस सर ओके नेक्स्ट एलिमेंट सर 90 थोरियम ओके 90 थोरियम करलो 90 सही तो 89 वाले हबो एक्सेप्शन डा हो कोन 90 टा 90 रा रहला हमर थोरियम एलिमेंट इज योर थोरियम व्हाट विल बी द एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन रेडॉन 62 76 वेरी गुड रेडॉन 86 ओके दैट इज योर रहला 86 रहला देन 62 7s2 ए हबो एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ठीक अछि यस सर ओके रेडॉन 86 62 7s2 तमरो 89 टा म कहिथिलि कोनो रेडॉन 86 61 7s2 यस ठीक अछि त अरे होंगी नहीं यस सर ओके सो दिस इज अबाउट योर थोरियम नेक्स्ट एलिमेंट सर 101 मेंडेलियम ओके 101 मेंडेलियम व्हाट इज द सिंबल एमडी सर एमडी MD, he is the MD of the company, नहीं? Okay, MD, कौन हो? MD रो कौन है ये गला? What is the electronic configuration? Radon 86, आखिर बंद करी कि direct 86 रो आरंभ करी हूँ। Radon 86 रो इला, then actual electronic configuration, जहाँ मरो मन्ना अच्छी, it will be 5f13, then it will be 7s2. 7s2. So this is the actual electronic configuration. Okay, बुझी पाला exception कोड अच्छी? Yes sir. Okay. So radon 86 5f 13 7s2 this is the actual electronic configuration of your mendelivium md yes sir clear hala samastangara yes sir okay aa joda tamara sab 110 111 109 is jo element uda rahila tankara na guda ko kemiti lekha hobo tar ipsc nomenclature kemiti kara hobo we will discuss it on your periodic table classification of the elements okay sir ha rakho सर आउ गोटे सर दिया ही नहीं असला सर कोटा कहलु 111 111 111 एलिमेंट मा कहली से जो एलिमेंट उडा रो जो ना गुडा को हमरो एक्चुअल ना गुडा को वर्तमान बाहर छि जो ना रा आईपीएससी नोमेनक्लेचर करबार सिखिया रो छि सेइत पे मु एलिमेंट दे नथिली बुझिलु सेटा जेले कहि देबी ना गुडा को केम तमे डिस्क्राइब करिवो से ना गुडा को आईपीएससी नोमेनक्लेचर करिवो देन वी विल डिस्कस अबाउट दैट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ओके यस सर बुझिलु सर वो डाउट थी हमर हां पचानो सर हाफ फील्ड और जो फुल फील्ड भीतर फुल फील्ड अधिक स्टेबिलिटी काहे फुल फील्ड अधिक स्टेबिलिटी काहे कि बिकॉज़ ऑफ माने हमर जो तोले गोटी गोटे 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 करके ना इलेक्ट्रॉन रहउचंदी बुझो छ ना नहीं माइक टा बंद कर ऑफ द माइक ओके हाफ फील्ड और फुल फील्ड रे प्रॉब्लम है या जो सब बेले इलेक्ट्रॉन चाहे मु केते अधिक एक्सचेंज हे परबी बुझी पर चुना ने इलेक्ट्रॉन चाहे ब मु केते अधिक एक्सचेंज हे परबी कोन अधिक एक्सचेंज हे परबी से चाहे ब मोर ऑर्बिटल को भविष्य रे मु केते सिंगल बनेई परबी मु भविष्य रे मोर ऑर्बिटल को केते सिंगल बनेई परबी केमदी कोन तार अर्थ कोन मन कर मु कहिबी मोर एटी पी ऑप्शन रहिला पी ऑप्शन रे मोर एटी तीनटा ऑर्बिटल अछि तीनटा ऑर्बिटल ले जदी हमें गोटे गोटे इलेक्ट्रॉन रखिबा तो ऑलरेडी सब बेले सिंगल रहिला बुझियो छि ना नै जते बेले हमें बॉन्डिंग फीचर बिषय रे पढिबा एटम्स रो एटम जते बेले बॉन्डिंग रे पार्टिसिपेट करे तो इलेक्ट्रॉन को से कोन करिवो सिंगल बनेबो सो दैट से गोटे इलेक्ट्रॉन को अन्य गोटे इलेक्ट्रॉन से तो शेयरिंग करी सेटी कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन करेबो ठीक ना नै तो इलेक्ट्रॉन को सिंगल बनेबार जो टेंडेंसीटा सेटा सब बेले एटम निजो पाखरे रखे जदि तारा हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहिला तो इलेक्ट्रॉन सब बेले सिंगल स्टेट रे रहिला बुझियो छि ना नै किंतु जदि तारा फुल फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहिला एठी तार रहिला एठी तार रहिला एठी तार रहिला
बुझी पार ना नहीं दीदीटा जदि इलेक्ट्रोन रहिना मन कर मु एटा कहिबी मोर पी ऑर्बिटल मोर एटी छटा जको इलेक्ट्रोन अछि किंतु जते बेले हम आरो गोटे टर्म अछि कोवेलेंसी टर्म से कोवेलेंसी टर्म रे हमरा गोटे एटम कोन करिवो निजो इलेक्ट्रोन को से केते अनपेयर करइबो सो दैट ता पाखरे मैक्सिमम नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रोन हेइ परिवो एवं से अधिक नंबर ऑफ कंपाउंड फॉर्मेशन करि परिवो बाय मींस ऑफ बॉन्डिंग बुझी पर जना नै गोटे एलिमेंट मैक्सिमम नंबर ऑफ कंपाउंड फॉर्मेशन करि परिवो बाय शेयरिंग इट्स इलेक्ट्रोन विथ अदर एलिमेंट केते बेले शेयर करिवो इलेक्ट्रोन डा को कोन एम जे डबल हे किथिले इलेक्ट्रोन डा शेयर हेइ परिवो कि सिंगल हो पडिवो ताको इलेक्ट्रोन डा को एक्साइट करिया को पडिवो तार जो नेक्स्ट ऑर्बिटल थिबो मोर एठी माने कर मोर एठी पी सबसेल लैला पी सबसेल पर माने कर एठी मोर डी अछि तो पी सबसेल से डी ऑर्बिटल को तार एठी एक्साइट करेबो तो इलेक्ट्रॉन उडा को से जते परिबो अनपेयर करै परिबो बुझि पडतो न सर कहि परिबे सर सिमेट्री ऑफ इलेक्ट्रॉन कहि परिबे सिमेट्री ऑफ इलेक्ट्रॉन अ सेटा कांसेप्ट कहले से कांसेप्ट रो अधिक सेटा बुझि परिबो ना ई कांसेप्ट रो अधिक बुझि हबो कोटा अधिक फैमिलियर होछि एटा सर बुझि एटे सर फैमिलियर अछि बट क्वेश्चन आसी थला थरे सर एम ते को क्वेश्चन कोन आस्तला माने कोटा सर मोस्ट ऑफ तातर देख ल सिमेट्री ऑफ इलेक्ट्रॉन हां हम बुझु जी सिमेट्री रु सेटा अकॉर्डिंग टू ऑप्शन बुझि परछु ना नै जो क्वेश्चन जो ऑप्शन देला सब बेले हमर जे कॉस्ट आउ जे शेयर सेम दे हम कहि परिवानी क्वेश्चन रो ऑप्शन अनुसार जदि सिमेट्री दे देन यू हैव टू चेक द सिमेट्री किंतु सिमेट्री हेले हबो कोन Can you explain me if there is the symmetry then what will happen to the electronic configuration of the element symmetrical yeah. hoba da kon siti kon da hoba siti symmetrical energy dependent sei jo sir energy kom lagibo kon energy dependent hoba symmetrical jani ni sir sit pe to pocharli that thing sit pe mu kahili ki kon pa idi problem hochi bujhi palu na nai yes, symmetrical hoba kon nothing else we can't explain it yes sir eta to optics nu ha कि हमर आइसोमेरिज्म नु ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म जे हमें कहि दबो जे सर सिमेट्री अछि त आपनकर एटा या होबो अरे सिमेट्रियल होबो कोन नथिंग गिल लिख तो गुटे रु अपन टू जंप जो करिन ओके अरे यदि सिमेट्री न होला मन कर मु एटी कहली मो पाखरे 6टा इलेक्ट्रॉन नाही मन कर लेट मो पाखरे एटी 6टा इलेक्ट्रॉन नाही सर मो पाखरे एटी 5टा इलेक्ट्रॉन अछि त वर्तमान एटम वर्तमान केतरा बॉन्ड फॉर्मेशन करै परियो ए गोटे अनपेयर इलेक्ट्रॉन को नै गोटे बॉन्ड फॉर्मेशन करै परिवो इलिभी वाला एको अंडो करिवा ठीक है रो हां आसीला ओके वर्तमान एटम कोन करिवो ए गोटे इलेक्ट्रॉन को यूज करके निजर बॉन्ड फॉर्मेशन करैबो यस सर ओके किंतु जदि ता पाखरे खाली डी सबसेल अछि कि पबियो हमर फ्यू हमर जो नेक्स्ट हमर रहिला सबसेल सेइ तार फांका अछि त ये कोन तार ए इलेक्ट्रॉन गुडा को अनपेयर करै परिवोनी यस सर करे बुझियो ना बुझियोनी बुझियला तो एठी तो सिमेट्री नाही हियर इज नो सिमेट्री नो सर बुझियो ना नाही सो इट डिपेंड्स अपॉन द माइंड ऑफ द क्वेश्चन मेकर रो ऑप्शन कोन पके जे तो समय मना करि परिबानी जे सिमेट्री इज नॉट ए पॉइंट यस सिमेट्री इज ए पॉइंट टू एक्सप्लेन द स्टेबिलिटी ओके बट वी कांट एक्सप्लेन व्हाई देयर इज द स्टेबिलिटी बिकॉज़ ऑफ द सिमेट्री बट वी कैन एक्सप्लेन कि ऑन पेयर हैला पर इलेक्ट्रॉन दा जेतु अधिक प्रकार कंपाउंड से फॉर्मेशन करै परछि सो दैट इज अ पॉइंट टू एक्सप्लेन द स्टेबिलिटी ऑफ दैट एटम बिकॉज़ ऑफ इट फुलफिल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन बुझि पालु यस सर ओके यस सर ठीक अछि नेक्स्ट ओके सो ये रहिला तोर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन विषय रे वी हैव टू डिस्कस सम क्वेश्चन किछटा क्वेश्चन समय डिस्कस करबा जस्ट वेट आई एम शेयरिंग द क्वेश्चन जस्ट वेट 1 मिनट Okay, so now we will discuss some questions related to our electronic configuration. Okay, so write down the question. Okay, write down first question. There is Cu2 plus. There is copper plus 2. Okay, find out its electronic configuration. There is copper plus 2. Find out its electronic configuration. Yara electronic configuration da find out kara.
कॉपर प्लस टू अच्छी तार इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन केतव बाहर करो व्हाट इज द जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ योर कॉपर कॉपर संगे संगे हमें करले करो जल्दी सर एयर 3D9 हो कि एयर नहीं ठीक से कर ऑलरेडी तो सिखा है जी तोर वर्तन बाहर असल तो जे तो प्लस 2 अछि डेटा इलेक्ट्रॉन को वर्तन बाहर करिवु तोर एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कोन कहउछि 4S2 3D10 4S2 3D10 आर्गन 3D4 4S0 यस ओके 3D4 4S0 अरे अन्य मन कर बाहर ला करो तो मन को एक्सप्लेन करो ओके 3D5 कोन ला तोर हेलो सर 3D7 हां मु सुनो जी सुनो जी जाने जाने बाबा जाने जाने हां कहो बाबा Argon 3D9 4S0 3D10 4S1 ओके देन से कौन पचार जी कॉपर प्लस 2 ले इलेक्ट्रॉन डा कोड बारी वो सर डी शब्द ओके डी रू गुटे एस रू गुटे ओके डी रू गुटे बारी वो एस रू गुटे बारी वो ओके जस्ट वेट हाँ सो प्रॉब्लम होती है ओके ओके हाँ तोर जेतु दीटा इलेक्ट्रॉन रहिला तोर आउटरमोस्ट सेल लो दीटा इलेक्ट्रॉन बाहरिबो तो प्रथमे तोर गोटे इलेक्ट्रॉन बाहरि गला तोर 4s रु माइक टा म्यूट करो ओके 4s रु तोर गोटे इलेक्ट्रॉन बाहरि गला तो एटी 4s रु गला आ गोटे इलेक्ट्रॉन मते दरकार आ गोटे इलेक्ट्रॉन बर्तन कोड बाहरिबो 3d रु तो बर्तन 3d रु आ गोटे इलेक्ट्रॉन माइनस हला तो एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन कोन बनिबो आर्गन 3d9 बस दैट मच मुझे लन ऑप्शन देथिबो यू हैव टू चेक दैट करेक्ट ऑप्शन मुझे याद नहीं ओके देन आई वुड लिख लो द इलेक्ट्रॉन आइडेंटिफाइड बाय क्वांटम नंबर n एंड l द इलेक्ट्रॉन्स आइडेंटिफाइड बाय क्वांटम नंबर n एंड l एडा होची क्वेश्चन टा बुझे हो जी द इलेक्ट्रॉन्स आर आइडेंटिफाइड बाय क्वांटम नंबर n एंड l your beat 1 it in the eighth question re beat 1 here n is equals to 4 l is equals to 1 your beat 2 here n is equals to 3 l is equals to 2 your beat number 3 here it is your n is equals to 3 l is equal raila n is equal to 3 l is equals to 2 eta raiba tara n is equals to 4 l is equals to 0 your option number 4 ऑप्शन नंबर 4 ता देला n इज इक्वल टू 3 l इज इक्वल टू 1 बुझियाला एम दे देई छी कोन करिवार अछि तते यू हैव टू अरेंज दिस 4 नंबर इन देयर इंक्रीजिंग एनर्जी तंकर अकॉर्डिंग टू देयर इंक्रीजिंग एनर्जी त मानु को ताको अरेंज करिवार अछि बुझियाला नै 1 2 3 4 को तंकर एनर्जी अनुसार अरेंज करो कार एनर्जी अधिक हबो कार एनर्जी कम हबो
इंक्रीजिंग ऑर्डर रे तो हां बाबा तो जा अधिक हां इंक्रीजिंग ऑर्डर तो जहार अधिक हबो सबुट लिखिबो आगे जहार सानो हबो ताकु सबुट लिखियो पछरे फर्स्ट 4 नंबर टा हबो 3p हबो सर अच्छा 4 नंबर टा वेरी गुड वेरी गुड ओके देन तापर सर नंबर 2 फॉरेस्ट ऊपर पड़े ओके र जाने नंबर 2 हबो तापर फॉरेस्ट हां तापर तापर नंबर 2 हबो फॉरेस्ट ओके तापर नंबर 3 हबो 3d अच्छा तापर नंबर 1 हबो 4p माने सबुट अधिक कार आसीला 1 र 3p 3p ibib हां आ गया सर 1 र सबुट अधिक आसीला नहीं अच्छा 4p हबो सर हां तो एठी मोर बुझी पालो कांसेप्ट बुझी पालो कोन पई होउची n plus l rule हिसाब रे according to your n plus l rule यदि n plus l rule पकेबो ताले एठी केत हबो 4 plus 1 5 एठी होची 3 plus 2 5 एठी तमर होला 4 plus 0 4 एठी होला तमर 3 plus 1 4 तो obviously 5 पछि माने तार अधिक हबो ता माने 1 आ 2 ऑप्शन आगे रहिबे 3 आ 4 ऑप्शन पछरे रहिबे किंतु एक और दो ही ऑप्शन भीतर फोनी मतलब चेक करिए को पड़ी वो कहाँ रहे एनर्जी अधिक हो बिकॉज़ हियर द वैल्यू ऑफ एन प्लस एल इज सेम सो आई हैव टू चेक द वैल्यू ऑफ एन एन का वैल्यू जहाँ रहा अधिक हो तारो एनर्जी अधिक हो तो जेह तुम्हारे इटी एन का वैल्यू 4 अच्छी बीट नंबर 1 ने तो तारा एनर्जी अधिक आसी वो तो ऑप्शन 1 जोटा रहला तारा एनर्जी अधिक हो देन मोर रहला इटी बीट नंबर 2 कारण तारा एन रा वैल्यू 3 तो तारा एनर्जी कम आसीबो तो वर्तमान मोर 3 नंबर और 4 नंबर बीट रे दि जणकर 4 आसु जी एन प्लस एल दा देन आल्सो आई हैव टू चेक द वैल्यू ऑफ एन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बीट नंबर 3 रे मोर अछि 4 तो यार अधिक आसीबो सो इठी होबो 3 लास्ट ऑप्शन इज योर 4 क्लियर करि परिबो यस सर ओके ओके एई वाला क्वेश्चन पचारो जी नेक्स्ट क्वेश्चन लेखो The number of electrons having L is equal to zero. The number of electrons having L is equal to zero, having L is equal to zero in chlorine atom. The number of electrons having L is equal to zero in chlorine atom. Okay. Your upbeat number A, option de douchi, 2. Beat number B, it is your 4. Beat number C, it is your 6. Beat number D, it is your 5. The number of electron having L is equal to 0 in the chlorine atom. Ketada electron achi jo mananga pai L ta value ta hoji 0. Everyone do fast. Send your answer in the chat box. I want all the answer. Jete jana pila achanti samasta onu mar answer dakar pila mane. Samaste karantu try kare hum samaste. Bhul hela hobo. किंतु ट्राई करिवा नहीं हमें मतलब ट्राई करिवा ओके डू सार कहते हैं ट्राई करिवा नहीं करो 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 क्वेश्चन लिखे दे भी Very good. Okay, I have got the answer in the chat box. Okay. Students. Okay. A. Very good. Swandan, Prisita, Ritik, Jayadev, Rohan, Gayatri, Sai Krishna, Shashwat. Very good. Very good. Sahil. Very good. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 students. Okay. The rest 19 students, where are you? Only 9 students in class. Very good. Everyone. Maximum to maximum percentage pila attend karibe question ko. Karo samaste. Badhiya question diya jaichi. Ei bhaliya question pacharu jaichi kali entrance re. Hello.
पिला माने इज इट ऑडिबल सर यस सर ओके देखो ठीक अछि समस्त करियो चेष्टा करबो बुझियो जे क्वेश्चन देले देखो कोन दे छी क्वेश्चन नाम को हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स इन द क्लोरीन एटम हैव एल इज इक्वल टू 0 केतेटा इलेक्ट्रॉन अछि एमदी क्लोरीन एटम रे जा पई तमरो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन देखिवो तमे जो जगह रे कि तमरो अजीमुथल क्वांटम नंबर वैल्यू टा 0 होबो सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एल इज इक्वल टू 0 एल इज इक्वल टू 0 रो अर्थ कोन ए सर ए सर वेरी गुड You have to find out the number of electrons present in your S subshell. S orbital. Okay, S orbital no, Baba. S subshell re. Or keteta electron achi, you have to find out it. Bujhe ho chuna nahi. S subshell orbital le keteta electron achi, you have to find out it. To chalo lekhiba electronic configuration. To pila mane ethi electronic configuration lekhiya pe tumko above principle ko follow kariyaku padibo. ओके कारण तमे जदि एठी क्रिप्टन हीलियम को लेखिलो सही फॉर्मेट रे तो ता भीतर किछ ता इलेक्ट्रॉन रही जिवे बुझे हो जेना नहीं तो जनरली तमो जदि एबेला पचाउ जे तो तमे शेप दृष्टि रो अबव प्रिंसिपल टा को भी ठीक मन रखि दओ बुझे हो जे जदि न मन रखतो भी केमदी एग्जाम कॉपी रे केमदी संगे संगे बाहर करा जाई परबो तार भी टेक्निक मन रखि दबो निजे प्रैक्टिस करले जानि परबो बुझे हो जे सो क्लोरीन रो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन क्लोरीन रो एटॉमिक नंबर रहला 17 so it will be 1s2 2s2 2p6 3s2 then 3p5 okay so 1s2 2s2 2p6 3s2 3p5 this is the actual electronic configuration of your chlorine atom okay now we will check how many electrons are present in the s subshell let's yahan pe 2s yahan pe 1s yahan pe 3s तो यहाँ पे तीन ऑर्बिटल्स हैं s के जहाँ पे दो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं एक हो गया आपका 1s एक हो गया 2s एक हो गया 3s तो 1s पे दो इलेक्ट्रॉन 2s पे दो इलेक्ट्रॉन 3s में दो इलेक्ट्रॉन तो टोटल बन गया कितना 6 इलेक्ट्रॉन तो टोटल 6 इलेक्ट्रॉन है जहाँ पे आपका अजीमुथल क्वांटम नंबर का वैल्यू 0 हो रहा है करेक्ट और नॉट यस सर ओके करिलो समस्त काहे समस्त आंसर काहे आसुनी कष्ट लागु जे की कोडा बुझियोनी पचारो कोडा बुझियोनी पचारो नल हबनी करिये को पडियो पिला माने ओके राइट डाउन बच्चो द वैलेंसी सेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन नेक्स्ट क्वेश्चन द वैलेंसी सेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन valency cell electronic configuration of the Fe plus 2 is dash option debini you have to find out it valency cell electronic configuration of the Fe plus 2 ferrous ion do send me in the chat box don't do bhida here okay so send your answer in the chat box taki jani paribi ko pila kon answer kouchi valency cell electronic configuration of the Fe plus 2 is dash option dele kari dabo but mu chahu je tama brain tik exercise karu tame kor dekha kon bhabucho tame kari ki mate answer ta dio I have to check it valency cell electronic configuration of Fe plus 2 ro kon hobo चलो वेरी गुड ऋतिक अनुसूया वेरी गुड
एवरीवन डू चैट बॉक्स. वेरी गुड ऋतिक, अनुसुया, राजदीप, साहिल. वेरी गुड साहिल. सर मोर ठीक अछि मु कहि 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 तो कौन है. ओके मु डिस्कस करबि नि वर्तमान आंसर करबि. आ नोट्स बनाउस त से स्ट्रक्चर ऑफ एटम रो जो पठै जाय जी ग्रुप रे देखि छ हैंड रिटन नोट्स ता देखा गे सर. यस सर. ओके कैन इट विल हेल्प यू. ओके सेटा टिके देखिवो जोठी मु जा कहू जे क्लास रे सेटा निजर ऑफ कॉपी रे लिखियो. हम बाबिली देखली भलो नोट्स रे अछि त मु शेयर कर देली. इट विल वर्क फॉर यू. थैंक यू सर. ओके थैंक यू सर. ओके जयदेव, ममता, गायत्री, असीम, सुद्रुति, साहिल. वेरी गुड. ए माने एक्टिवली आंसर करके दउ चंदी. ओके ठीक अछि. नाउ इट इज माय टर्न. मु करी वर्तमान. अच्छा पिला माने कहो वर्तमान मते व्हाट इज द एटॉमिक नंबर ऑफ योर आयरन. आयरन रो एटॉमिक नंबर केते. आर्गन 26 26 okay 26. So iron it is your 26. Then what is the electronic configuration beta? Argon 18. Argon 18. Then it will be your kono 4s2 ये गया अपने काम से तो 4s2 भैया चले गए. अब ये बचा कौन 3d6. बचा कौन 3d6. अरे ये भरतिला तो तुम्हारो. यस सर. ओके कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ योर आर्गन. आर्गन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 ପିଲାମାନେ ସମସ୍ତେ ଆନ୍ସର କହିଲେ ସାର୍ 3d6 4s0 4s0 ତ ଦରକାର ନାହିଁ ସେ ଅଲରେଡି କାମରୁ ଗଲାଣି. ତ ହ୍ୱାଟ ଇଜ ଦ ଭାଲେନ୍ସ ସେଲ ହିୟର. ଭାଲେନ୍ସି ସେଲ ଏଇଠି କିଏ 3s2 3 ନମ୍ବର ସେଲ 3s2 ମାନେ 3 ମାନେ ଭାଲେନ୍ସି ସେଲଟା ହଉଛି 3 ନମ୍ବର ସେଲ. ୟେସ୍ ସାର୍. ବୁଝିହଉଛି ନା ନାହିଁ. ଭାଲେନ୍ସି ସେଲ ଇଜ୍ ୟୋର 3 ନମ୍ବର ସେଲ. ସେଲ ନମ୍ବର 3. ତ ପିଲା ମାନେ ସେଲ ନମ୍ବର 3 ପାଇଁ ଏଇଠି କେତେଟା ସବ ସେଲ ଅଛି. 3s ଅଛି, 3p ଅଛି, 3d ଅଛି. ସୋ ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ମାଇ ଆଉଟରମୋଷ୍ଟ ସବ ସେଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଅଫ ୟୋର Fe+2. 3s2 3p6 3d କେମିତି କରା ହଉଛି. ओके सो पिला माने बुझी पालो कोडा कहिलु सर जे तुम टोटलटा लिखि दउ छी जे माने ऑब्जेक्टिव नै लेखा बचा भूल जो. हां ओके नै देख ऑब्जेक्टिव रे तोरो अकॉर्डिंग टू द ऑप्शन यू हैव टू फाइंड आउट योर आंसर. बुझी पाटो ना नै तो वर्तमान जेडा पूरा लिखिलो आपन तो सब्जेक्टिव कोन कहिलु सर फील इन द ब्लैंक्स पडथिले जे तुम एति लिखि दउ छी भूल जइबो. नाही नाही भूल हवा कथा नाही. मु एटी फिलिंग द ब्लैंक्स तमरा आमे फिलिंग द ब्लैंक्स तमे करियो की तमे त एमसीक्यू करियो. बुझियो जी ना नै बट मोर जेतु एटी ऑप्शन लेखिया पई जागा जेतु अधिक टिके नाही सेति पई मु तमको एटी ऑप्शन देनी. बुझि पाल्लु नॉली यू ओनली हैव टू सिलेक्ट द ऑप्शन. बुझियो जी तो जदी लेखि दे जे तरे के प्रॉब्लम नै
किंतु तो फिल इन द ब्लैंक्स ऑफ फ्यूचर रे केबे पाइबुनु हला तो जदि एंट्रेंस दबो तो केबे फ्यूचर रे भी फिल इन द ब्लैंक्स ऑफ पाइबुनु डायरेक्टली तोर जो कोर्स पे तो एडमिशन करिया चाहौ जो डायरेक्टली जे से पाठ पढिबु आ फिल इन द ब्लैंक्स आसीबोनी साइंस रे तो डायरेक्टली जत्ते पारिबो एमसीक्यू बस चारटा ऑप्शन मिलिबो को ऑप्शन रे ठीक बुझियाला ना नै करि परिबो ए बळिया यस सर ओके यस सर क्वेश्चन बुझियाला कोडी भूल रहला क्वेश्चन जानि पालो आमन लेखि देले ओनली 3D कथा में देखि देले बट 3D छोडा मोर जो आर्गन रहला आर्गन भितरे भी तो 3 सब सेल बना हमर 3 नंबर सेल अछि बुझियो जे ना नै तो यू हैव टू चेक आल्सो दैट बुझियो जे ना तमको हम मदर चेक करिया को पड़िबो सो दिस इज द करेक्ट थिंग अबाउट योर Fe प्लस 2 सब सेल इलेक्ट्रॉनिक सॉरी वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन और आउटर सेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ओके देन राइट डाउन द नेक्स्ट क्वेश्चन the electronic configuration of silver atom in the ground state, the electronic configuration of the silver atom means Ag in the ground state. Yes. जनरल जिनस बाबा डायरेक्ट जानी सुनी पचरा होती संगे संगे पढाइथिले जे पचारली केमदी को मन लेखि रखछ कहबा बोली ए जीरो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन पचारुची सिल्वर रो ओके व्हाट इज द एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ योर सिल्वर अबे संगे संगे हमें करिचे कोन क्रिप्टन 36 4d10 5s1 ओके ग्राउंड स्टेट माने तमरो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन एक्साइटेड स्टेट माने तमरो जो आयन फॉर्मेशन होजी से अनुसार तमाने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन टाको तमरो मैनेज करिवो दैट इज कॉल्ड एज योर एक्साइटेड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन बट ग्राउंड स्टेट माने जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन हबो यस अरे बुझेला ना नहीं वेरी इजी क्वेश्चन क्रिप्टन 36 4d10 5s1 जणो तमे अभी के लिखिलो सिल्वर पई राइट डाउन अनदर क्वेश्चन आ गोटे क्वेश्चन लेखो द नंबर ऑफ डी इलेक्ट्रॉन्स क्वेश्चन लिखो द नंबर ऑफ डी इलेक्ट्रॉन्स नंबर ऑफ डी इलेक्ट्रॉन्स रिटेन्ड रिटेन्ड नंबर ऑफ डी इलेक्ट्रॉन्स रिटेन्ड द नंबर ऑफ डी इलेक्ट्रॉन्स रिटेन्ड इन Fe प्लस 2 आयन इज डैश Fe प्लस 2 आयन इज राइट डाउन ऑप्शन एठी डैश दबानी तमे जेमि प्रैक्टिस करे कथा करो ऑप्शन ए लिखो एठी तमरो तमरो रहिला 5 ऑप्शन बी लिखे इट विल बी योर 6 ऑप्शन सी लिखे इट विल बी योर 3 ऑप्शन डी लिखे इट विल बी योर 4 नंबर ऑफ डी इलेक्ट्रॉन रिटेन इन योर Fe प्लस 2 आयन इज डैश वेरी गुड बेटा क्वेश्चन देखो सही सेम क्वेश्चन बट लैंग्वेज इज डिफरेंट क्वेश्चन और लैंग्वेज टाउ जी डिफरेंट मुझे हो जी वेरी गुड रोहन वेरी गुड जयदेव एवरीवन पिला माने पार्टिसिपेट करो वेरी गुड गायत्री प्रसिद्धा वेरी गुड प्रियदर्शिनी स्मृति रेखा स्पंदन वेरी गुड बच्चों रिलेटिव टू योर फर्स्ट बैच दिस सेकंड बैच इज वेरी एक्टिव वेरी वेरी एक्टिव ओके थैंक यू टू ऑल ऑफ यू जस्ट डू लाइक दिस वी विल डू बेटर इन द फ्यूचर वेरी गुड असिम वेरी वेरी एक्टिव स्टूडेंट्स in the second batch very good okay so number of d electrons retained in your very good sai okay theek achi to mane kallo bartan dekho eti kemdi answer hoji number of d electron retained in Fe plus 2 ion sai same you have to check the electronic configuration to tumu dekhiyau padibo je electronic configuration Fe plus 2 re kete ta electron d orbital le rouchan d ro orbital le kete ta electron rouchan seta tumuku check kari kahibar achi एबे संगे संगे हमें Fe प्लस 2 रो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करी थिले आर्गन 3d6 आर्गन 3d6 बाहर थिला हमरो अरे ठीक ना नहीं आर्गन 3d6 बाहर थिला तो हमरो d हमरो रहिला जो d सबसेल रहिला सेतरे केतरा इलेक्ट्रॉन रहुथला 6 छटा इलेक्ट्रॉन सो द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिटेन्ड इन योर Fe प्लस 2 आयन इन d सबसेल इट विल बी योर 6 ओके सो 6 इज योर करेक्ट आंसर एई वाला क्वेश्चन पचार जी ओके तो आवरी क्वेश्चन किछटा अछि बर्तन मो पके देबी किछटा हमरो ग्रुप रे
तमे करी के मते पठेबो ओके सो हां बेटा ग्रुप रे करिवो जो ग्राउंड स्टेट विषय कहले जो सिल्वर जान पारे ग्राउंड स्टेट माने तोर जोटा हमें जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिले सेटा कह जाय हमरा ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जदी वर्तन म तते कहि थांदी एजी प्लस पई इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डा कहो कोति पई एजी प्लस तार कैटायन स्टेट पई ताल तो सेटा कहि थांदी दिस इज द एक्साइटेड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन व्हाई एक्साइटेड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बिकॉज़ म सेटी इलेक्ट्रॉन बाहर करते ऑन पेयर करो जे बैलेंस सेल रो ताको हमरा ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कह जाय बुझियो जी ग्राउंड स्टेट मींस तोर जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जते बेले तोर ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ द एलिमेंट इज जीरो बुझिलु तो जते बेले ऑक्सीडेशन स्टेट एलिमेंट रो जीरो सेते बेले तोर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज कॉल्ड एज योर ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बट जते बेले तोर ऑक्सीडेशन स्टेट ता तोर प्लस हे जीवो के माने कर कोनसे एलिमेंट पई माइनस हला देन दैट इज कॉल्ड नॉट इज दैट इज नॉट कॉल्ड एज योर ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ओके बुझियला ओके सर ओके पूरा चैट बॉक्स वेरी गुड ओके खुशी लागो देखि बहुत जना पिला एक्टिव रहउ चंदी बट स्टिल समस्त एक्टिव हे नांदी ओके आई वांट एवरी पीपल इन दिस मीटिंग शुड बी एक्टिव ओके वेरी एक्टिव बैच बहुत बढ़िया करो किछटा क्वेश्चन बटन पके दो जे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रो एवरीवन शुड डू इट